मैं तो सोचे भी नहीं रहे कि टोचन करे से मोर इतना कुछ नुकसान हो जाए मोर ट्रैक्टर में। चला कैसे ही तुम्हें बताया था आज जाना रही से मोला जेएसबी में लगानी मोर ट्रैक्टर लगावर कि 10-15 दिन से मोर गाड़ी घर में ही खड़े रही से। फिर मैं ट्राली फिट करता हूँ, और बाद निकल जाता हूँ घर से, पहुँच जाता हूँ मतलब जहाँ जेएसबी में लोडिंग करवानी से माटी ला। वहाँ पहुँचे के बाद मैं माटी लोडिंग करवाता हूँ, पहला ट्रिप है मोर। उसके बाद निकल जाता हूँ जहाँ खाली करना रही, खाली करे के बाद फिर मैं आया जाता हूँ दूसरा ट्रिप के लिए। तुम देख सकते हैं मोर दूसरा ट्रिप। फिर मैं दूसरा ट्रिप लेके निकल जाता हूँ, बाद खाली करके आता हूँ मोट तीसरा ट्रिप। देखता हूँ तो ट्रैक्टर में डीजल कम रही से, फिर मैं डीजल मंगवाता हूँ घर से। और बाद डीजल लाए से पहले मैं ट्रैक्टर खड़ा कर देता हूँ, काबर कि डीजल पूरा सिरा गई मोर गाड़ी में। फिर मैं आज तो 15 ट्रिप ही मारे रहे हैं। और बाद मैं निकल जाता हूँ घर जाके बाद मैं सुबह बुला लेता हूँ मैकेनिक काबर की मोर ट्रैक्टर सर्विसिंग करवाने रही से। देख मोर ट्रैक्टर ले 2 साल हो गए, 2 साल में मोर ट्रैक्टर 2 सर्विसिंग हो गया। चला मिलता हूँ फिर नेक्स्ट मिनी ब्लॉग में।